हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग जोन। ये हमारा आहूजा का 250 वाट का एम्पलीफायर। ये हमारा बहुत पुराना ओल्ड मॉडल एम्पलीफायर है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका इंटरनल पार्ट्स, इसमें पूरा पानी चला गया है पूरे एम्पलीफायर में। ये देखिए इसका हालत। इस तरफ का भी देख लीजिए एक बार। एम्पलीफायर पूरा बुरी हालत में है। इसको टोटल सर्विस करेंगे। वॉल्यूम वगैरह सब कुछ खराब हो चुका है। ये देखिए इसका कवर का, ये देखिए एम्पलीफायर को अब हम करते हैं ऑन सीरीज पे। एम्पलीफायर को ऑन कर दिए हैं। अब कुछ वोल्टेजेस हम चेक करेंगे। मल्टीमीटर को 200 वोल्ट की रेंज में सेट करना है फ्रेंड्स। 200 वोल्ट की रेंज में मल्टीमीटर को हमने सेट कर दिए हैं। ब्लैक वाले को बॉडी से कनेक्ट कर दिया है। यहाँ तक हमारा वोल्टेज ठीक है। ट्रांजिस्टर के हमारा कलेक्टर पे चेक करेंगे। कलेक्टर के भी हमारा वोल्टेज सही आ रहा है बिल्कुल। बेस पे चेक करेंगे। बेस पे भी 0.5 आ रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर जंग लगने के कारण ये देखिए 0.5 हमारा इस तरफ। हमारा जो बेस वोल्ट है वो बिल्कुल ठीक है। ये हमारा एमीटर है। एमीटर पे कुछ वोल्टेज नहीं शो करेगा। इस साइड का भी एक बार चेक कर ले रहे हैं फ्रेंड्स। इस साइड का भी हमारा ठीक है बेस वोल्ट। ये हमारा कलेक्टर वोल्टेज। अब हमारा जो ड्राइवर सेक्शन है उसको चेक करेंगे। यहाँ पर एक तो हमारा 18-15 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं ऑडियो के लिए। यहाँ पर हमारा कुछ भी वोल्टेज नहीं है फ्रेंड्स। रेजिस्टेंस पे चेक करेंगे। यहाँ पर है 6.9 वोल्ट। आउटपुट पे 1 वोल्ट इसको मिलना चाहिए। 6.9 ये हमारा ठीक है। एक बार इस बोर्ड को हम क्लीन कर ले रहे हैं फ्रेंड।
यहाँ पर हमारा फ्रेंड्स एक तो रजिस्टर खराब हो गया है। यहाँ पर ये देखिए, ये वाला रेजिस्टेंस। इस तरफ हमारा वोल्टेज 18.4 है और इस तरफ कोई वोल्टेज नहीं है। ये देखिए, ये हमारा 1.2 के रेजिस्टेंस ये हम लगाएंगे। हमारे पास क्वार्टर रोड में नहीं है फिलहाल, ये वाला हम बैठाएंगे। ये देखिए, इसको खोलेंगे। ये वाला इसको कंटिन्यूटी से हम चेक कर रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ भी हमारा रीडिंग नहीं शो हो रहा है, ये खराब हो चुका है। अब इसके बदले में ये वाला रेजिस्टेंस हम लगाएंगे, बाद में इसको हम चेंज कर देंगे। इसका ऑडियो वायर भी हम कनेक्ट करते हैं। हम एम्पलीफायर को ऑन करेंगे। एम्पलीफायर हमारा ऑन हो गया है फ्रेंड्स। ये देखिए, एम्पलीफायर हमारा चालू हो गया है फ्रेंड्स। अब इस पे सॉन्ग चला के देखेंगे। हमको थोड़ा थोड़ा खोलेंगे।
चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। नए नए वीडियो के साथ मिलते रहेंगे।